नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय हल्दर हूँ। मैं एक गायनेकोलॉजिस्ट और एंडोपेल्विक सर्जन हूँ। आज हम बात करेंगे फीटल डॉपलर स्कैन के बारे में। गर्भवस्थ माता होती है, उनको हमेशा ये कंसर्न रहता है कि बेबी ठीक है कि नहीं, या बेबी का ग्रोथ ठीक है कि नहीं। तो इसके लिए हम कई टेस्ट करते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि डॉक्टर आपको रोज रूटीनली चेक करे, जिससे हम वीकली, शुरू में मंथली, फिर वीकली हम विजिट्स करते हैं। उसके बाद हम सोनोग्राफी, अल्ट्रासाउंड करते हैं, और उसके बाद फिर हम बच्चे की धड़कन चेक करने के लिए सीटीजी वगैरह करते हैं। तो ये सोनोग्राफी में अलग अलग आयाम हैं। इसमें बच्चे के ग्रोथ स्कैन किया जाता है, बच्चे के एनोमली स्कैन किया जाता है, फिर बच्चे के जिसे हम बायोफिजिकल स्कोर कहते हैं वो किया जाता है। पर इनमें से जो सबसे ज्यादा मिसअंडरस्टूड या जिसके अराउंड सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है जनरल पब्लिक में, वो है डॉपलर के बारे में। हम ये सोचते हैं कि फीटल डॉपलर एक अंतिम स्टेटमेंट है या अंतिम निर्णय है बच्चे की हेल्थ के बारे में। पर मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जो फीटल डॉपलर है ये एक लिमिटेड उसका यूज है, पर जब वो सही कारण से, सही इंडिकेशन से जब वो टेस्ट किया जाता है तो ये हमें बच्चे की सेहत के बारे में बहुत सारे इंफॉर्मेशन देता है। सबसे पहले हम समझते हैं कि फीटल डॉपलर क्या है। बच्चे और माँ के बीच में एक खून का जो स्रोत है उसे हम अम्बिलिकल आर्टरी कहते हैं। मदर अपने ही रक्त से बच्चे की जो अवल नाल है उसका सिंचाई करती है या सिंचन करती है, और उसके बाद बच्चे में वो एक स्पेशल मैकेनिज्म के थ्रू सारा न्यूट्रिशन बच्चे की तरफ जाता है। तो ये जो ब्लड फ्लो है, इसकी जो सेहत है, इसको पता करने के लिए हम फीटल डॉपलर करते हैं। ये सिर्फ एक ही खून की नस का नहीं, अलग अलग जगह की खून का नस का जब हम अल्ट्रासाउंड मेजरमेंट करते हैं तो उसे हम डॉपलर स्टडी कहते हैं। इसमें अम्बिलिकल आर्टरी, फीटल डक्टस वेनोसस, फीटल मिडिल सेरेब्रल आर्टरी, ये सारे अलग अलग खून की नसें हैं जिनका हम असेसमेंट करते हैं। एक प्रोसीजर है जिसमें धीरे धीरे ब्लड फ्लो प्लासेंटा से होकर के, यूट्राइन आर्टरी से होकर के बच्चे की ब्रेन की नसें, उसके बाद फिर बच्चे के हार्ट की नसें जिसे हम डक्टस वेनोसस कहते हैं, उसको अफेक्ट करती हैं। तो ये एक सीक्वेंस है, और हर एब्नॉर्मेलिटी में हमें बच्चे को डिलीवरी कराना या बच्चे को ग्रेव या बहुत ज्यादा रिस्क होने के चांसेस नहीं होते हैं। पर एट द सेम टाइम एक से ज्यादा अगर बच्चे में एब्नॉर्मेलिटी है, और एक बच्चा जो धीरे धीरे डॉपलर में चेंजेस दिखा रहा है, पहले यूट्राइन आर्टरी में हो गया, फिर ब्रेन स्पेयरिंग जिसमें हम मिडिल सेरेब्रल आर्टरी में हमने देख लिया, उसके बाद अगर कार्डियक की तरफ वो जाने लगा अबनॉर्मल चेंजेस, तो वो बच्चा सच में बहुत खतरे में हो सकता है। तो जो ये डॉपलर अल्ट्रासाउंड है, ये साधारणतः पाया गया है कि जो बच्चे जिनका ग्रोथ हम ग्रोथ स्कैन में लिमिटेड पाते हैं, बच्चे का ग्रोथ ऑलरेडी ग्रोथ स्कैन में अपने जो समकक्ष बच्चे हैं जिसे हम परसेंटाइल कहते हैं, जब वो 10th परसेंटाइल से ऑलरेडी कम बच्चा ग्रो कर रहा है, ऐसी परिस्थिति में हम डॉपलर स्टडीज ऑर्डर करते हैं। एक नॉर्मल बच्चा जो अपनी प्रेजेंट स्थिति से ग्रो कर रहा है, उसके चारों तरफ का पानी नॉर्मल है और उसकी ग्रोथ नॉर्मल है, ऐसे बच्चे को एक डॉपलर करके हमें कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं मिलती है। एडिशनल इंफॉर्मेशन हमें डॉपलर की तभी मिलेगी जब हम सही बच्चे को चुनेंगे जिसमें बच्चे की जो ग्रोथ है वो 10th परसेंटाइल से कम हो। तो ऐसा बच्चा जो 10th परसेंटाइल से कम हो, उसका हम डॉपलर स्टडी कराते हैं, और साधारणतः ये 28 हफ्ते के बाद ही की जाती है। 28 हफ्ते के बाद जब बच्चे के डॉपलर स्कैन में एबनॉर्मेलिटी पाई जाए तो हम उसको सीक्वेंशियली देखते हैं ओवर 1 वीक 10 डेज। और अगर हम ये देख रहे हैं कि हर आने वाले स्कैन में ब्लड फ्लो कम होता जा रहा है, जैसे मैंने आपसे कहा कि पहले एक नस, फिर दूसरी नस, फिर तीसरी नस धीरे धीरे इन्वॉल्व हो रही है, तो इसका मतलब है कि बच्चे का ब्लड फ्लो कम हो रहा है, और हमें अपनी एक्सपीरियंस के हिसाब से और बच्चे की एज के हिसाब से और अवेलेबल फैसिलिटीज के हिसाब से हमें फिर उस बच्चे को डिलीवर करना होता है। ये डॉपलर एक स्पेशलिस्ट रेडियोलॉजिस्ट या फीटल मेडिसिन एक्सपर्ट या गायनेकोलॉजिस्ट इसको करता है, और इसका जो इंटरप्रिटेशन है, ये मतलब उसको समझना, ये भी एक बहुत जरूरी है। और सिर्फ एक डॉपलर के रिपोर्ट के बेसिस पे आप किसी की डिलीवरी करना या बच्चे का सिजेरियन करना आप डिसाइड करना ठीक नहीं है। तो इस बारे में अगर आपको और जानना हो, फीटल ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन के बारे में आपको जानना हो, तो आप मेरे पहले के वीडियोस देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे इस नंबर पे फोन कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।